मुमनिन कराम अल्लामैक्कम यह मदद जैसा कि आपको पता ही है कि हमसे मुख्तलिफ़ सवाल होते रहते हैं और मैं अमूमन इनके जवाब बना बना के देता रहता हूँ तो आज ही उसी सिलसिले इस में हाजिर हुआ हूँ तो हमसे पूछा गया है कि अलम पाक ये जो अलम पाक है ना नबी पाक सलम के दौर में था ना ही हज़रतली ने इसलम को निकाला और ये आप लोग इस अलम को क्यों चुमते हैं इसकी क्या मतलब बैकग्राउंड है तो आज मैं इस अलम के बारे में बताना चाहूँगा कि इस अलम को कब से चूमना स्टार्ट किया गया और ये इसकी क्या फजीलत है तो आइए चलते हैं फोटो पेज की तरफ तो वाक़ दरअसल ये है कि जब हजरत अलीम ने जंग सफ़ीन में माल के से फरमाया कि मेरे पास एक है जो आज से पहले मैंने नहीं निकाला और ये वो अलम, अलम मुबारक है जिसे रिसालत पनाह ने निकाला था और आजरत सल वसलम ने मुझे फरमाया था कि ए अबुल हसन तुमने मेरे बाद नाकशीन काशतिन से जंग करोगे और फिर जनाब अमीर ने वो अलम निकाला और वो बहुत पुराना हो चुका था बस जब लोगों ने नबी सल वसलम अलम देखा तो बुलंद आवाज से रोने लगे और जिन लोगों ने इस अलम तक पहुंचने का रास्ता पाया उन्होंने उसे चुमा भी अवाला के लिए आप इस किताब को नोट कर सकते हैं अल इबादा सफा नंबर दो सौ तिरसठ बातम सफा नंबर दो सौ सत्रह बस इस बात से यहात हुआ है कि शबी ये अलम पाक से मकसूद एक नक्शा को जेन में लाना मकसूद होता है और इसका अदब एम इजहार अकीदत के तौर पर हम करते हैं जो ना ही शिरक है और ना ही बिदत और ना ही अमर ममनु है जैसा कि असहाब और तबा तब, तब, तब इनके अमल से मुतरा बाला रवायत से साबित है तो येम पाक निकालना सहाबा की मतलब सुनत है इसको इतरा चूमना इसका इत्राम करना इसकी ज्यारत की शाही करना ये सहाबा कराम से मतलब साबित होता है ये जो हमारे जलूस में अलम पाक होता है ये वही है जो कि सहाबा कराम अपना अपने ने जंग सफ़ीन में भी और जब जंग खैबर में नबी पाक ने कहा था कि सुबह मैं अलम उसको दूंगा जो कि मर्द होगा गहरे फरार होगा और करार होगा मतलब जंग जंगों में साबित कदम रहेगा सुबह अलम मैं उसको दूंगा तो वही सबा कराम इस अलम को पाने के लिए सारी रात ना सोए और उन्होंने सुबह तक इस बात का इंतज़ार किया कि सुबह अलम पाक किस को दिया जाएगा तो यही वो अलम पाक है जो करबला में भी जनाब ग ने उठाया और इसकी फ़जीलत करबला तक पहुंची और आ, इसका जो सलार सर, अल, था अलंबरदार था वो मुशद मौला गज़ी अब्बास लंबरदार थे और आ, यही इस्लाम का वो झंडा है जो कि आज तक फातह है और आज भी हमारे घरों पर लगा हुआ है इस बात की निशानी है कि कोई न कोई इसका वारिस आज भी मौजूद है जो कि पर्दे गैब में है जजाकला भाई दुआओं में याद रखें आमीन